महामारी व्यापुवा बेले आगक वर्षा दिन आसुथबारु कोरोना नहीं अधिक सतर्क रहिबा परामर्श दैछन्ति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ताला बंद समय लोके कटकणा को अधिक मानुथबा सह सतर्क रहुथिले, किंतु अनलॉक 2 रे लोके सतर्क अनलॉक 1 रे लोके सतर्क रहुनाहांती बोली मोदी कहिसन्ति। तेणु आगक वर्षा दिन थिबारु ठंडा ज्वर और काश अधिक आक्रांत करिबो, तेणु सतर्क रही मास्क पिंधिबा सह सामाजिक दूरता मानिबाकू परामर्श दैछन्ति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाफ लड़ते लड़ते अब हम अनलॉक 2 में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे न जाने क्या क्या होता है, ये मामले बढ़ जाते हैं। ऐसे में मेरी आप सभी देशवासियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिए। साथियों, ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्यु दर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुलना में भारत संभली हुई स्थिति में है। समय पर किए गए लॉकडाउन और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है, लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलॉक 1 हुआ है, व्यक्तिगत और सामाजिक व्यवहार में लापरवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है। पहले हम मास्क को लेकर, 2 गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ धोने को लेकर बहुत सतर्क थे, लेकिन आज जब हमें ज्यादा सतर्कता की जरूरत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है।